हेलो ब्यूटीफुल सोल। आज मैं आपसे जो नंबर शेयर करने जा रही हूँ वो सैक्रेड कोड नंबर है। अगर आपको कफ कोल्ड फीवर है तो आप अपनी बॉडी के लेफ्ट साइड पर, लेफ्ट बॉडी पार्ट पर कहीं पर भी ब्लू पेन से लिख सकते हैं 611। आप इस नंबर को जितना, अगर जैसे कि मिट जाता है नंबर, तो अगेन आप इसको लिखिए 611। ये काफ़ी आपको जो भी, जैसे आपको कफ हुआ है, कोल्ड हुआ है, फीवर हुआ है, इसमें काफ़ी राहत देगा ये नंबर। एक बार आप ट्राई कीजिए। ओके, आप इसको ट्राई कीजिए इस नंबर को, और एटलीस्ट 3 से 4 दिन इस नंबर को अपने साथ लिखे रहने दीजिए। जितनी बार मिटता है उतनी बार अगेन आप ब्लू पेन से इसे लिखिए। काफ़ी हेल्प मिलेगी। इसका रिजल्ट क्या आता है आप मुझे बताइएगा कमेंट करके। एक्चुअली ये मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया है, सो मैं आपसे ये सैक्रेड कोड नंबर शेयर कर रही हूँ 611। आप ट्राई कीजिए एंड बताइएगा। थैंक यू।